अगर विंटर में आपका भी गला खराब है, आपको बहुत ज्यादा खांसी जुकाम हो रहा है, तो फिर आप ये ड्रिंक जरूर ट्राई करें, आपको बेस्ट रिजल्ट मिलने वाले हैं। 1 ग्लास वाटर लेंगे और इसमें ऐड करेंगे 4 काली मिर्च, 3 लौंग, 2 इलायची और छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा। हल्दी, नमक और अजवाइन, इन तीनों को मैंने बहुत ही थोड़ी थोड़ी सी क्वांटिटी में ऐड किया है। इन सबको डालकर हमें इसको बॉईल कर लेना है। 5 मिनट इसको बॉईल कर लेंगे। 1 स्पून इसमें हनी डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे और ये हमारी ड्रिंक बनकर रेडी है। मैंने खुद भी इसको ट्राई किया है और ये काफी हेल्पफुल है, आप भी इसको ट्राई करो।